तो दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास एक एमपीसीएल का इन्वर्टर एसी का पीसीबी जो कि रिपेयर होने के लिए आया हुआ था। इसमें जो फॉल्ट था वो था F1 का। डिस्प्ले में जो है लगभग आधे घंटे के बाद F1 का कोड आता था, जो कि मैं यहाँ कोड दिखाता हूँ आपको। F1 का देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, कंप्रेसर स्टार्टिंग अब नॉर्मल फेज फेलियर रिवर्स। ठीक है, यानी कंप्रेसर से संबंधित जो है ये प्रॉब्लम था F1 का। तो मैंने यहाँ पे रिपेयर किया है। तो यहाँ पे मैंने जो है इस आई को जो है चेंज किया, और यहाँ पे जो कुछ कंडेंसर हो गए, कैपेसिटर हो गया, यहाँ पे रेजिस्टर में चेंज किया। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये फ़ैन की सप्लाई जो है आउट हो गई है, और कंप्रेसर भी देखिए स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो उसको मैंने काफ़ी चेक कर लिया और ये बराबर चल रहा है।